सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो न्यूज चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। है नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हो आप। मेरा नाम है प्रकाश और आपका स्वागत है टेक्नो न्यूज यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं एक iQOL के K3310 मोबाइल की, और ये एक छोटा सा फीचर फ़ोन है। और दोस्तों इसकी प्राइस केवल 500 रुपये के अंदर है, और इसके प्राइस के मुकाबले इसमें जो फीचर दिए गए हैं वो काफ़ी कमाल के हैं। और इस वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो को लाइक कर देना और इसे शेयर भी कर देना। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब करने से आपको ये फ़ायदा होगा कि जो भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा उनकी जानकारी आपको मिल जाएगी। और दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कर देना, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ तुरंत ही आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी दोस्तों। चलिए हम इस बॉक्स की अनबॉक्सिंग करते हैं जी। इसमें है हमारा मोबाइल जो है केवल 483 रुपये का। तो चलिए हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग करने के लिए यहाँ से काट देते हैं सारा। तो दोस्तों ये है हमारा सिंपल सा मोबाइल, चीप एंड सस्ता मोबाइल। और दोस्तों ये है इसका बिल, सब कुछ ये आप देख सकते हैं। इसका बिल और नाम वाम एड्रेस और प्राइस भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यह है हमारा छोटा सा मोबाइल, आप देख सकते हैं केवल 400 यानी कि 500 रुपये का ही है। तो चलिए हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो दोस्तों इस मोबाइल है ये हमारा, तो इसको रख देते हैं हम साइड में और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर क्या क्या है। तो दोस्तों बॉक्स के अंदर देख सकते हैं कि एक चार्जर दिया गया है। तो 500 रुपये के अंदर और क्या मिलेगा, और एक बैटरी दी गई है जिसको हम निकाल के देखते हैं कितने mAh की है। तो दोस्तों बैटरी दी गई है 800 mAh की। और दोस्तों यह है स्मार्टफोन iQOL का, iQOL K3310। और क्या क्या इसमें सपोर्ट करता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अब दोस्तों इस सबको हम साइड में रख देते हैं। और अब मेन बात करते हैं हमारे मोबाइल की। तो आप देख सकते हैं कि मैंने ये रेड कलर का मोबाइल मंगाया है, और इसके अंदर बैटरी हम लगा के देखते हैं। तो दोस्तों इस मोबाइल में आपको एक कैमरा और 2 फ्लैश लाइट दी गई है, और इसके अंदर आपको 2 सिम कार्ड लगाने को मिल जाएगी और एक मेमोरी कार्ड भी लगेगा। साथ में मेमोरी कार्ड नहीं आया, हमें अलग से लेना होगा। तो चलिए हम इसको ऑन कर लेते हैं। और दोस्तों दिखने में बहुत ही स्टाइलिश फ़ोन है ये। तो दोस्तों हमारा स्मार्टफोन स्टार्ट हो गया है। तो दोस्तों ये सिंपल सा फ़ोन है, केवल पर्सनल यूज़ के लिए। ये स्मार्टफोन नहीं है, ये केवल सिंपल सा फ़ोन है। और इसमें दिया गया है एक कैमरा और 2 फ्लैश लाइट, जो मेरे ख्याल से बहुत ही कम कीमत में बहुत ही बढ़िया फ़ोन है। अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा इस फ़ोन की, आप इसे अमेजन से बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, और कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसी लगी। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि आपको हमारे नए वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों फिर मिलते हैं एक और नई बढ़िया वीडियो के साथ।